ओ मैं परदेसी हूँ, पहली बार आया हूँ। मैं परदेसी हूँ, पहली बार आया हूँ। दर्शन करने मैया के दरबार आया हूँ। पहली बार आया हूँ, पहली बार आया हूँ। मैं परदेसी हूँ, पहली बार आया हूँ। ए लाल चुनरिया वाली बेटी, ये तो बताओ माँ के भवन जाने का रास्ता किधर से है? इधर से है या उधर से है? सुन रे भक्त परदेसी, इतनी जल्दी है कैसी? अरे जरा घूम लो फिर लो, रौनक देखो कटरा की। जाओ तुम वहाँ जाओ, पहले पर्ची कटाओ, ध्यान मैया का धरो, एक जयकारा लगाओ। चले भक्तों की टोली संग तुम मिल जाओ, तुम्हें रास्ता दिखा दूं, मेरे पीछे चले आओ। ये है दर्शनी दयोड़ी, दर्शन पहला है ये, करो यात्रा शुरू तुम, जय माता दी कहे। यहाँ तलक तो लाई बेटी, आगे भी ले जाओ ना, कि मैं परदेसी हूँ, पहली बार आया हूँ। दर्शन करने मैया के दरबार आया हूँ। इतना शीतल जल, ये कौन सा स्थान है बेटी? ये है बाणगंगा, पानी अमृत समान, होत तन मन पावन, करो यहाँ स्नान। मठ मंदिर में टिको, करो आगे प्रस्थान, चरण पादुका बुआई, जाने महिमा जहान। मैया जग कल्याणी, माफ करना मेरी भूल, मैंने माथे पे लगाई तेरे चरणों की धूल। अरे यहाँ तलक तो लाई बेटी, आगे भी ले जाओ ना, मैं परदेसी हूँ, पहली बार आया हूँ। दर्शन करने मैया के दरबार आया हूँ। ये हम कहाँ पहुँचे? ये कौन सी जगह है बेटी? ये है आदत वारी, महिमा है इसकी भारी, गर्भ जून वो गुफा है, कथा है जिसकी नारी। भैरव जतीक जोगी, मासूमती राहरी, लेने माँ की परीक्षा, बात उसने विचारी। मासू और मत मांगे, मती उसकी थी मारी, हुई अंत धन माता, आया पीछे दुराचारी। 9 महीने इसी में रही मैया अवतारी, इसी गुफा गर्भ चुन जाने दुनिया ये सारी। और गुफा से निकलकर माता वैष्णो रानी ऊपर पावन गुफा में पिंडी रूप में प्रकट हुई। धन्य धन्य मेरी माता, धन्य तेरी शक्ति, मिलती पापों से मुक्ति करके तेरी भक्ति। अरे यहाँ तलक तो लाई बेटी, आगे भी ले जाओ ना, मैं परदेसी हूँ, पहली बार आया हूँ। दर्शन करने मैया के दरबार आया हूँ।
ओ मेरी मैया, इतनी कठिन चढ़ाई, ये कौन सा स्थान है बेटी? देखो ऊंचे वो पहाड़ और गहरी खाई, जरा चढ़ना संभल के, हाथी मत्थे की चढ़ाई, टेढ़े मेढ़े रास्ते हैं पर डरना न भाई, देखो सामने वो देखो सांझ छत की दिखाई। परदेसी यहाँ कुछ खा लो पी लो, थोड़ा आराम कर लो, बस थोड़ी यात्रा और रह गई है। ऐसा लगता है मुझको मुकाम आ गया, माता वैष्णो का निकट ही धाम आ गया। अरे यहाँ तलक तो लाई बेटी, आगे भी ले जाओ ना, मैं परदेसी हूँ, पहली बार आया हूँ, दर्शन करने मैया के दरबार आया हूँ। वाह, क्या सुंदर नजारा है। आखिर हम माँ के भवन पहुंच ही गए ना। ये पावन गुफा किधर है बेटी? देखो सामने गुफा है, मैया रानी का द्वारा, माता वैष्णो ने यहाँ रूप पिंडियों का धारा, चरण गंगा में नहा लो, थाली पूजा के सजा लो, लेके लाल लाल चुन्नी अपने सर पे बनवा लो, जाके सुंदर गुफा में माँ के दर्शन पालो, बिना मांगे ही यहाँ से मन इच्छा फल पालो। गुफा से बाहर आकर कंचके बिठाते हैं, उनको हलवा पूरी और दक्षिणा देकर आशीर्वाद पाते हैं, और लौटते समय भैरव दर्शन करने से ही यात्रा संपूर्ण मानी जाती है। आज तुमने सरल पे उपकार कर दिया, दामन खुशियों से आनंद से भर दिया, भेज बुलावा अगले बरस भी परदेसी को बुलाओ माँ, हर साल आऊंगा जैसे इस बार आया हूँ। मैं परदेसी, ओ मैया मैं परदेसी, परदेसी मैं परदेसी हूँ, पहली बार आया हूँ, दर्शन करने मैया के दरबार आया हूँ।